अस्सलाम वालेकुम अजीज़ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे पाकिस्तान रेलवे टेस्ट प्रिपरेशन की वीडियो नंबर 3 डिस्कस करने जा रहे हैं। बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं। 41 से लेके हम आपसे 60 तक इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। आपको हम ये एक सजेशन दें, आप बाकायदा नोट्स बना लें। नोट से ये होगा कि आखिरी दिन में तैयारी सही होगी। जो चीज़ आप लिख के याद करेंगे वो आपको कभी भूलेगी नहीं। Objective number 41, if a product cost is $40 and the markup is 25%, what is the selling price? एक चीज़ है, एक कोई भी उसको आप 40 उसकी कॉस्ट है, खर्चा उसका 40 है और ऊपर आप उसके 25% चार्ज कर रहे हैं। यहाँ पे उसकी सेलिंग प्राइस कितनी होगी? करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी 50। ऑब्जेक्टिव नंबर 42, व्हाट इज़ द फार्मूला ऑफ कैलकुलेटिंग इंटरेस्ट? इंटरेस्ट रेट फार्मूला क्या होता है? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, I इज इक्वल टू P मल्टीप्लाई R मल्टीप्लाई बाई T। ऑब्जेक्टिव नंबर 43, 10% ऑफ 500 इज 500 का 10% कितना होता है? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है 50। ऑब्जेक्टिव नंबर 44, ए कंपनी हैज एसेट वर्थ $10,000 एंड लायबिलिटी वर्थ $6,000, व्हाट इज द ओनर्स इक्विटी? तो यहाँ पे हम एसेट में से अगर लायबिलिटी को माइनस कर दें तो जो बिजनेस की मलकियत है वो होगा ऑप्शन नंबर ए $4,000। ऑब्जेक्टिव नंबर 45, इफ 15% इज डिडक्टेड फ्रॉम 200, व्हाट इज द न्यू वैल्यू? आप अगर 15% निकालें 200 में से तो उसका बाकी हिस्सा क्या बचेगा? करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी 170। ऑब्जेक्टिव नंबर 46, व्हाट इज फ्यूचर वैल्यू ऑफ 1000 इन्वेस्टेड एट 5% इंटरेस्ट फॉर 1 ईयर? चार ऑप्शन में करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए 1050। ऑब्जेक्टिव नंबर 47, व्हाट इज द फार्मूला फॉर ग्रॉस प्रॉफिट? ग्रॉस प्रॉफिट का फार्मूला क्या होता है? चार ऑप्शन में करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी रेवेन्यू माइनस कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। ऑब्जेक्टिव नंबर 48, ए डिस्काउंट ऑफ 10% ऑन 200 इक्वल टू 200 अगर किसी चीज़ की प्राइस है उस पर 10% डिस्काउंट है तो डिस्काउंट होगा क्या? वो होगा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है 20। ऑब्जेक्टिव नंबर 49, व्हाट इज द परसेंटेज इंक्रीज फ्रॉम 200 टू 250? अगर किसी चीज़ की वैल्यू पहले 200 थी वो 200 से बढ़ा के 250 कर दी गई है, उसकी परसेंटेज इंक्रीज कितनी आई है? करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी 25%। ऑब्जेक्टिव नंबर 50, ए प्रोडक्ट इज मार्क अप बाय 40% एंड इट्स कॉस्ट इज 150, व्हाट इज द सेलिंग प्राइस? एक चीज़ है उसकी कीमत है 150, प्रॉफिट हम चार्ज करें 40%, उसकी सेलिंग प्राइस होगी 210। करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी 210। ऑब्जेक्टिव नंबर 51, द एफल टावर इज लोकेटेड इन विच सिटी? एफल टावर जो है वो पेरिस में है। करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी। ऑब्जेक्टिव नंबर 52, विच कंट्री इज नोन एज द लैंड ऑफ राइजिंग सन? चार ऑप्शन में करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी जापान। ऑब्जेक्टिव नंबर 53, द लॉन्गेस्ट रिवर इन यूरोप इज? चार ऑप्शन में करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी वोल्गा। ऑब्जेक्टिव नंबर 54, व्हाट इज द ऑथर ऑफ द ओडिसी? चार ऑप्शन में करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए होमर। ऑब्जेक्टिव नंबर 55, माउंट एवरेस्ट इज लोकेटेड इन विच कंट्री? चार ऑप्शन में करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी नेपाल। ऑब्जेक्टिव नंबर 56, विच इज द लार्जेस्ट डेजर्ट इन द वर्ल्ड? चार ऑप्शन में करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी सहारा। ऑब्जेक्टिव नंबर 57, द करेंसी ऑफ यूके इज? यूके की करेंसी होती है ऑप्शन नंबर बी पाउंड स्टर्लिंग। ऑब्जेक्टिव नंबर 58, द यूनाइटेड नेशन वाज फाउंडेड इन? यूनाइटेड नेशन फाउंड हुआ था ऑप्शन नंबर बी 1945 में। ऑब्जेक्टिव नंबर 59, विच सिटी इज नोन एज द सिटी ऑफ लव? चार ऑप्शन में करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी पेरिस। ऑब्जेक्टिव नंबर 60, द अमेज़न रेनफॉरेस्ट इज लोकेटेड इन विच कंटिनेंट? चार ऑप्शन में करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी साउथ अमेरिका।